लिहाजा जितने ये परिंदे वगैरह होते हैं, हम भी जानदार में आते हैं, लेकिन पहले हम खुसूसन जितने भी जानवर होते हैं इन सब का रिस्क अल्लाह के ज़िम्मा करम पर है। वो कभी तो आपके दिल में ख्याल डालकर आपके ज़रिए रिस्क दिलवा देगा, और अगर आप ना डालते या आपसे पहले क्या था, वो परिंदे कैसे ज़िंदा थे, कैसे चिड़िया रोज़ाना निकलती है, कहीं ना कहीं से उसको मिलता है, कबूतरों को मिलता है, चील को, कौवों को। भूख से मरते हुए तो आप बहुत ही कम देखेंगे कोई परिंदा मरा हो। इसका मतलब अल्लाह ताला कहीं ना कहीं रोज़ाना उनके असबाब बनाता है, तो आप इसके मुकल्लफ नहीं उनको रिस्क खिलाने के। अल्लाह तबारक व ताला ने अपने ज़िम्मा लिया हुआ है। अगर आप बीच में इन्वॉल्व होते हैं तो ठीक है, फिर आप भी कर सकते हैं। खुसूसी तौर पे जो परिंदे आप बंद करके रखते हैं उनकी जिम्मेदारी गोया कि आपने खुद ले ली है, क्योंकि अगर आप दाना ना डालें तो वो कहीं उड़ के जा नहीं सकते हैं।